जेते दिनर काश हेउ शीघ्र भल हेब उपशम करिब घरोई उपचार। शीत पड़िला मात्रे थंडा काश हेबा गोटे साधारण समस्या। केबे काश शीघ्र भल होई जाए तो केबे ए काश सप्ताह सप्ताह धरि लागि रहे। एमिति काश हुए जे ना कथा कहि हुए ना सोई हुए, किंतु एभली किछि घरोई उपचार अछि जहा आपणाइले जेते दिनर काश हेउ पछे आ जेभली काश हेउ भल होई जिवो। आसंतु जानिबा किछि घरोई उपचार बाबतरे। काश दुईटी कारण होई पारे। पेट गरम हेले सुखिला काश हुए, थंडा हेले कफ जमी लहरा काश हुए, फल तंटी छिड़ी जाए रक्त भी बेले बेले पड़े। काश जो तंटी भी दरज हुई स्वर पड़ जाए। तेबे जदि आपणकर सुखिला काश हेउछि ताहले चिमुटे हळदी गुंड नियंतु, एहाकु कଳରେ जाकी रखी धीरे धीरे ढोकंतु। जेमिति किछि चॉकलेट बा अँला जाकी तार रस को धीरे धीरे ढोकंती, सेई भली हळदीर रस को भी ढोकंतु। हळदी बेस्ट एंटीबायोटिक होइतिबारु एहा धीरे धीरे गला को ठीक करबा सह काश समस्या को दूरेई दिए। हाँ, व्यवहार करुथिबा हळदी शुद्ध होइतिबा दरकार, कारण बजार रे मिलुथिबा अधिकांश हळदी अपमिश्रित बा भेजाल होइतिबा कारणरु एहार औषधीय गुण उपरे भी संदेह रहिछि। काश पई हळदीर उपचार थरकरे जदि काम न दिए एहाको 2-3 थर व्यवहार करंतु, निश्चय उपशम मिलिबो। दिनकु 4 ରୁ 5 थर हळदी गुंड को कଳରେ जाकिले उपशम मिलिबो निश्चय। एबे जानिबा कफ काश बा थंडा काश हेले कोन करिवे। गोटे चमच अदा रस नियंतु, सेथिरे आधा चमच महू मिसाई एहाकु दिनरकु 3 ରୁ 4 थर सेवन करंतु। देखिबे गळारू कफ खसी जिवो एवं गळा सफा होई जिवो। कफ तरळी काश बाटे बाहरी जाए एवं दिने 2 दिन रे एही घरोई उपचार घोर काश समस्या को भी दूरेई दिए। एही पथिर प्रथम व्यवहार रे ही हल्का अनुभव करिवे आ 3 ରୁ 4 थर व्यवहार काश को निश्चय भल करिदेबो। तेबे आज ही घरोई उपचार आपणंतु एवं काशरू मुक्ति पांतु। ब्यूरो रिपोर्ट करंती चिटा।